अमिताभ बच्चन काफी लंबे समय से केबीसी होस्ट करते नजर आ रहे हैं। दर्शकों ने ढेर सारा प्यार भी देते हैं। इसका कारण ये भी है कि एक्टर बीच बीच में उनसे बातचीत भी करते रहते हैं। हाल ही में केबीसी का 16वां सीजन टीवी पर प्रसारित हो रहा है। इसी का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें बिग बी ने एक कंटेस्टेंट की क्लास लगाई है। कौन बनेगा करोड़पति दर्शकों द्वारा सबसे ज्यादा पसंद किए जाने वाला शो है। पिछले काफी दिनों से शो के कई वीडियोस वायरल हो रहे हैं, जिसमें बिग बी कोई ना कोई सलाह देते हुए नजर आ जाते हैं। लेकिन हाल ही के एक एपिसोड में बिग बी एक कंटेस्टेंट को डांट लगाते नजर आ रहे हैं। दरअसल कृष्णा सेलुकर नाम के एक कंटेस्टेंट ने अविवाहित महिलाओं को बोझ बताया, जिसकी वजह से बिग बी उनसे नाराज हो गए। कंटेस्टेंट ने कहा कि इंजीनियरिंग में डिग्री होने के बावजूद कोरोना लॉकडाउन के समय उसकी नौकरी चली गई। अपनी इस स्थिति को उन्होंने अविवाहित महिलाओं से कंपेयर करते हुए कहा, अगर मैं कहूं कि बिना शादी के लड़की घर वालों पर बोझ होती है ना सर, तो एक उम्र होने के बाद बेरोजगार लड़के भी उतना ही बोझ होते हैं। कृष्णा की बात सुनते ही बिग बी ने उन्हें रोका और बीच में टोकते हुए कहा, एक बात बताएं आपको, लड़की जो है ना कभी बोझ नहीं बन सकती, बहुत बड़ी शान होती है महिला। बता दें कि अमिताभ साल 2000 में शो की शुरुआत से ही इसे होस्ट कर रहे हैं। केवल सीजन 3 शाहरुख खान ने होस्ट किया था। पिछले दिनों ये भी क्योस लगाए जा रहे थे कि शायद 15 के बाद नया सीजन 16 बिग बी होस्ट नहीं करेंगे। हालांकि बाद में अमिताभ ने ही होस्ट के तौर पर वापसी की। ओपनिंग के दौरान वो काफी ज्यादा इमोशनल भी हो गए थे। इसके अलावा अमिताभ बच्चन जल्द कोर्टरूम ड्रामा सेक्शन 84 और टीजे ज्ञानवेल की एक्शन ड्रामा वेटेरन में दिखाई देंगे। इसके जरिए वो रजनीकांत के साथ तमिल में अपना डेब्यू करेंगे। फॉर मोर बॉलीवुड न्यूज प्लीज सब्सक्राइब टू आवर चैनल बॉलीवुड हिकअप्स।